नंबर 1, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा वर्षा वन कैंगो जंगल का क्षेत्रफल लगभग 30 लाख वर्ग किलोमीटर है, जो भारत के क्षेत्रफल के बराबर है। नंबर 2, धरती का फेफड़ा। ये जंगल दुनिया की 70% ऑक्सीजन पैदा करता है, इसे धरती का फेफड़ा कहा जाता है। नंबर 3, 10,000 से अधिक पौधों की प्रजातियां। यहाँ 10,000 से अधिक पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से 30% सिर्फ इसी जंगल में मिलती है। नंबर 4, गोरिल्लाओं का घर। ये जंगल गोरिल्ला, बौने हाथी और ओकापी जैसे दुर्लभ जानवरों का घर है। नंबर 5, दुनिया की सबसे गहरी नदी कांगो नदी, जो इस जंगल से होकर बहती है, दुनिया की सबसे गहरी नदी है, जिसकी गहराई 220 मीटर तक जाती है। नंबर 6, रहस्यमयी जनजातियां। इस जंगल में रहने वाली जनजातियां आज भी आधुनिक दुनिया से अलग रहकर पारंपरिक जीवन जीती है। ये केंगो जंगल की अद्भुत दुनिया है, जहां हर कदम पर प्रकृति के रहस्य छुपे हैं।